और इसी क्षेत्र में कृषि कल्याण चालीसा ये एक सृजन है। और शिवलाल जी दांगी जो अध्यापक हैं, बहुत सम्मानित नाम है लिटरेचर के क्षेत्र में और किसानी क्षेत्र में, और क्योंकि उस क्षेत्र से आप संबंधित हैं और एक शिक्षक की भूमिका का निर्वहन कर रहे हैं। सांदीपनी शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय सुसनेर जिला आगर मालवा, वहाँ पर अपनी सेवाएं दे रहे हैं शिवलाल जी। तो कृषक कल्याण चालीसा ये बहुत ही कहना चाहिए कि एक निचोड़ होता है। एक अन्नदाता जिस तरह से मेहनत करते हैं, पसीना बहाते हैं और विपरीत परिस्थितियों में चुनौतियों का सामना करते हुए भी अन्न सुरक्षा के क्षेत्र में भारत को अग्रणी रखते हैं, ऐसे किसान का गुणगान करना बहुत चुनौतीपूर्ण भी है, लेकिन बहुत भावनात्मक भी है। अपने भावों को प्रकट किया है शिवलाल दांगी जी ने कृषक कल्याण चालीसा के माध्यम से। तो मैं अनुरोध करूंगा कृषि कल्याण चालीसा का यहाँ पर हम वाचन भी हो और उसे एक सहज रूप से हम सब सुन सकें। इसके लिए आयुष नागर कृषि कल्याण चालीसा का यहाँ पर पाठ करेंगे। हेलो, बोलो भारत माता की जय जवान। कृषि कर्म अपना करे, कहते उसे किसान, सबका पेट यही भरे, धरती का भगवान। प्रधानमंत्री खास है मोदी जिनका नाम, कृषि मंत्री शिवराज है, कर्म करे अविराम। जय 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 भूमि पुत्र कल्याणी, आशित तुझ पर सब है प्राणी। मोहन यादव सब को भाए, कृषक पुत्र यहाँ आप कहाए। कृषक ही तेसी यहाँ तो प्यारे, उन्नत कृषि प्रयास है सारे। कृषि मंत्री अब इस बारे, ऐंदल सिंह का शाना न्यारे। युवाओं को इस ओर मोड़े, सभी कृषि से नाता जोड़े। समर्थन मूल्य यहाँ बढ़ाया, कृषकों को भय मुक्त कराया। गन्ना कपास अदरक उगाओ, आम संतरा अनुदान पाओ। ओ मछली मुर्गी आय बढ़ावे, बकरी पालन सबको भावे। 10 आयाम खास बनवाए, किसानों को राशियाँ आए। ग्राम आश्रित कृषि विकास, कृषि विभाग बनाए खाका। कृषक कल्याण वर्ष विशेष, बने योजना मध्य प्रदेश। सन 2026 है प्यारा, कृषक कल्याण वर्ष हमारा। मूल श्रृंखला एक बनाई, समझे इसको कृषक भाई। अनुसंधान है यहाँ कराए, उन्नत बीज कई आए। इस स्पष्ट निर्यात निधि बनाए, वैश्विक ख्याति इससे पाए। डिजिटल व्यवस्था है कराई, हर कृषक की पहुँच बढ़ाई। जैविक खेती में ध्यान लगाया, उत्तम स्वास्थ्य फिर इससे पाया। विशेषज्ञ से सलाह कराते, सब समस्या का हल पाते। ऋण प्रदान योजना बनाई, 0% ब्याज भराई। किसान सम्मान सभी पाए, सम्मान निधि खाते में आए। बाजार भाव की कर भरपाई, भावांतर योजना बनाई। सोया सरसों इसमें आते,
वित्त लाभ किसान है पाते, कृषि पोर्टल एक बनवाए, अनुदान सब इसी से पाए, कृषि बजट को खूब बढ़ाते, कृषि विस्तार इसे कराते, कृषि सिंचाई योजना आई, दो दो फसलें सबने बनाई, फूड पार्क स्थापित करवाते, उचित मूल्य सब कृषक प्रसंस्करण की बनी इकाई, उत्तम तकनीक है अपनाए, नए अवसर इसमें दिखाए, बेरोजगारी दूर कराए, हर किसान पाए खुशहाली, सुधरे उसकी हालत माली, प्राकृतिक नुकसान हो जाए, उचित मुआवजा कृषक पाए, हो रबी वह खरीब फसलें सारी, बीमा इनका है सरकारी, फसल बीमा जो भी करावे, सहज आफत मुक्त हो जावे, मृदा स्वास्थ्य कार्डियाँ यह भारी, पोषक तत्व को जानकारी, इतना इस पर ध्यान लगाए, लाभ का व्यवसाय कहलाए, केन से बेतवा को जोड़ा, नदी लिंक पर ध्यान है तोड़ा, देकर श्री अन्न को बढ़ावा, उत्तम स्वास्थ्य इसी से पावा, हो जरूरी सभी कदम उठाए, कृषि उत्सव के सान बनाए, ऊर्जा प्रदाता कृषक बनाया, अपशिष्ट प्रबंधन करवाया, जले नाशु कोई पराली, बायोगैस उसी से बना ली, कृषक सारे वैभव पाए, खेती भाड़ी ध्यान लगावे, किसान कल्याण वर्ष में आगे है देवास, प्रभारी मंत्री देवड़ा, उप मुख्यमंत्री खास, धरती पुत्र किसान का धरे है सरकार, कृषक कल्याण योजना सदा रहे दरकाल। बोलो भारत माता की, भारत माता की जय जवान, जय जवान।